आउ सीएसएएसएफ ओएनजीसी ने सिक्योरिटी ओएनजीसी ना फायर તેમજ ટેરિટોરિયલ આર્મીના जवानों દ્વારા परेड યોજવામાં આવી હતી જેમાં એસેટ મેનેજર વિજયકુમાર ગોખલેના હસ્તે जवानोंને પરેડ એવોર્ડથી સન્માનિત કરવામાં આવ્યા હતા પ્રજા સત્તાક દિનની ઉજવણી પ્રસંગે મહિલા સમિતિના શ્રીમતી અંજલિ ગોખલે તથા અધિકારીઓ અને કર્મચારીઓ તેમજ વિદ્યાર્થીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા सभी देशवासियों को 75वें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं पिछले पचहत्तर वर्षों में गणतत्व के रूप में हमने बहुत प्रगति की है और हमें अभी बहुत से फैसले तय करने बाकी हैं तेल और गैस की आत्मनिर्भरता के संदर्भ में ओ कार्य सदा से करती रही है और आगे भी हमारा कमिटमेंट है कि हम देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए अपने कार्यों में अपना सतत योगदान करते रहेंगे अपने अदम्य प्रयासों की वजह से ही हम आज देश के एक बड़े भाग को तेल एवं गैस की पूर्ति करने में सक्षम हैं और बदलते हुए परिवेक्ष में जिसमें कि हमें क्लाइमेट चेंज का भी ध्यान रखना है हम ग्रीनर एनर्जी रिसोर्स के बारे में करने के लिए भी पूर्ण कटिबद्ध है हम आगे देश की सेवा इसी तरह से करते रहेंगे और साथ ही साथ अपने सी के छोटे प्रयासों के जरिए अपने आसपास के सभी गांवों में और समाज के विभिन्न वर्गों को ऊपर लागने में भी अपना योगदान देते रहेंगे एक बार पुनः सभी देशवासियों को मेरे और मेरे परिवार की ओर से पचहत्तरवे गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं पिंटू मोदी जनसाक्षी न्यूज अंकलेश्वर